Sallallahu alayka ya Mawla wa abna Mawla. Sallallahu alayka ya abna Rasulillah. Ruhi wa jismi wa arwahul alameen laka al-fidai. Ya ghareeb wa ya mazloom Karbala. Amma ba'd, faqad qalat sayyidatu nisa'il alameen, inna sa'id kull sa'id haqq sa'id man ahabba Ali ibn Abi Talib fi hayatihi wa ba'da mamatih. وإن شقي كل شقي حق شقي وإن شقي كل شقي وحق شقي من أبغض علي بن أبي طالب في حياتي ومماته بر محمد وآل محمد صلوات. Each and every person is behind success. Even if you pose a question in this room that who wants to be successful, you won't come up with even a single person who will refuse success. All of us want to be successful in this world, be it in any field. Even a child is, if he is asked, do you want to succeed? Wherever, in any field, a child will also reply that, I want to succeed. Thus, in today's short majlis, commemorating the wafat of Sayyida, I have one message for all of us. I'm telling you, and even I'm telling myself. And that message, which is supposed to be conveyed, is of success. Let us see, what is the message of Sayyida Fatima? What is she saying about success? And let us see, what is the standard or the criteria of success according to Sayyida Zahra? When she says, I came across one hadith of Sayyida, when she says that inna sa'id, sa'id in Arabic means successful person. Now she says, surely inna sa'id, kulla sa'id, haqqa sa'id. She says that a successful person, kulla sa'id, most successful person, Haqqa Sa'id, most certainly successful person who wants to succeed, who is most fortunate. She says, man ahabba Ali ibn Abi Talib fi hayatihi wa ba'da mamati. Which means that the most successful person is that person who loves Ali. Now she doesn't stop there. Man ahabba Ali ibn Abi Talib fi hayatihi, yani this hadith, it is not confined only those who are living in the age of Amirul Mu'mineen, but even after the death of Amirul Mu'mineen, you love Ali. Wa ba'da mamate. Then she says, wa kulla shaqi, inna shaqi, surely shaqi, shaqi is the most unsuccessful person, unfortunate person, the wretched person. She says, wa kulla shaqi. She says, and the most unfortunate person, unsuccessful person, وَكُلَّ شَكِي مَنْ أَبْغَذَ Ali ibn Abi Talib, the one who harbors animosity, or the one who has got hatred, nafrat, bughz, and kina for Ali ibn Abi Talib during his lifetime, yeah, the life of Amirul Mu'mineen. Again, this does not confine only in the age of Amirul Mu'mineen. Even after the death of Ali alayhi salam, if a person tends to hate Ali ibn Abi Talib, then this is the most unfortunate person according to Zahra alayhi salam. So the criteria of success according to Bibi Zahra alayhi salam is love of Ali, is loving Ali ibn Abi Talib. That is why you will find that in Nahjul Balagha, again I came across a beautiful hadith of Amirul Mu'mineen himself. He says that if I give the whole world, the whole universe to a mu'min, if I give the whole universe to a munafiq, to a hypocrite, he won't love me. After me giving him the whole universe, Amirul Mu'mineen says, he will still not love me.
And then he continues, Amir al-Mu'minin. He says then, if I strike the nose of a mu'min, of a believer, with this sword of mine, still he will love me, he will not hate me. Why? Amir al-Mu'minin says, because I've heard the verdict from the blessed tongue of Rasulullah when he has told me that, Ya Ali, hubbuka iman wa bughdhuka nifaq. Because, O Ali, your love is iman, and your hatred, one who hates you, is nifaq. And that is why it is said, so this is the criteria which Zahra has kept. Zahra says that the most successful person is the one who loves Ali, even after the death of Ali. And the most unsuccessful person is that person who hates Ali during the lifetime of Ali, and even after the lifetime of Ali, even after the death of Ali, ba'da mamate, he is most unsuccessful person. Now, the Sahabas are saying, Abu Zar Ghaffari, Jabir ibn Abdullah Ansari, Abu Aswad Adwaili, they say that whenever we wanted to keep a criteria, when we wanted to see a person, that whether he is a mu'min or a munafiq, we would do zikr of Ali ibn Abi Talib. I've got very limited time, thus I want to go very fast, I have to do it in Urdu and Masahib as well. So it is also said that once in Masjid al-Nabawi, you know, it happens so, that when mu'mineen reach early before namaz e jama'ah, then they sit in the mosque, then they pray their mustahabbat, which is called nawafil. So once in Masjid al-Nabawi, when the believers, when mu'mineen reached early, they started praying nawafil. When they were praying nawafil, and they were busy praying nawafil, all the Muslims, they were praying nawafil, Abu Dharr al-Ghaffari seated at the corner of the masjid. He was just staring at one personality, constantly, continuously. He's just staring at one personality. Now, there were some Muslims who were over smart, according to us. They went to Abu Dharr al-Ghaffari and they said that, oh, Abu Dharr, this is the time for nawafil. This is the time for mustahabbat. And you can witness, you can see yourself that all these people, they are praying nawafil. Why don't you engage yourself in nawafil, pray nawafil? And you are staring at this personality as if you have never seen him before. You are staring at him as if you have never seen him before. You know, what did Abu Zar reply? Abu Zar said that, I have seen him before, this personality, but it seems to me you have never heard the hadith of the Prophet. You have not heard the hadith of the Prophet when he said that, An-nadharu ila wajhi Ali ibn Abi Talib ibadah. So I'm doing ibadah while I'm seated in the mosque and I'm staring at Ali ibn Abi Talib. To look at Ali ibn Abi Talib is ibadah. And then again, this hadith also doesn't stop there. When Sayyada says that the most successful person is that person who loves Ali, the criteria and the standard is to love Ali. This is what Sayyada has taught us, isn't she? Yes, she has said this. Then she doesn't stop that. She says that even after the death of Ali, this hadith also of Rasulullah, that staring at Ali ibn Abi Talib is ibadah. But what will happen to us? We have not seen Ali ibn Abi Talib. We have not seen his face. We want to do also that ibadah. We will be mahroom of this ibadah, Ya Rasulullah. What shall we do? Rasulullah says that don't stop there. My hadith goes forward. Rasulullah says, Az-zikru aliyun ibadah. Or he says, Zayyanu majalisakum bi zikri Ali ibn Abi Talib. Li'annahu zikri wa zikri zikrallah wa zikrallahi ibadah. So even if after his death, if you want to get that sawab of staring at Amirul Mu'minin and he's not there, then do his zikr. Then remember him. This is the message from Zahra alayha salam. Ek durud bheje Muhammad aur Ali Muhammad par. Muhtaram Sameen, mohabbat ka kamal kya hai? Mohabbat ka kamal jo hai, wo hai mutaharrik banna, yani motivation. Tahrake hona chahiye. Insan fakat dawa kare ke mohabbat hai dil mein, mawaddat hai, lekin motivation na ho, reaction na ho, kuch fayda nahi hai. Hai ke nahi? Misal ke taur par, ye mohabbat ka kamal hai. Misal ke taur par ek sahab kehte the, main apni story nahi kehta hoon, ek sahab kehte hain ke main har roz der se aata tha ghar pe. To meri ahliya bigadti thi, गुस्से में आती थी, आप क्यों देर से आते हैं, हर रोज देर से आते हैं.
वो साहब कहते थे कि पहले दिन मैं खामोश रहा, दूसरे दिन मैं खामोश रहा, तीसरे दिन मैं खामोश रहा, चौथे दिन जब मेरी अहलिया ने मुझसे कहा कि आप हर रोज देर से आते थे, मैं इंतजार करती हूं और आप इतनी देर से आते हैं, तो शोहर ने भी जवाब दिया कि अगर मैं जब वापस आता हूं तो तुम्हें हमेशा पाता हूं कि तुम सोई हुई हो। अगर वाकई मोहब्बत हो तो तुम्हारी नजरें दरवाजे पे टिकी टिकी हुई होती, तुम वहां पे खड़ी होती और मेरे इंतजार के लिए इंतजार करती रहती। लेकिन जब भी मैं वापस आता हूं तो क्या, तो तुम तो सोई हुई होती हो। तो कहने का मकसद ये है कि ये एक मादी मोहब्बत है, लेकिन शोहर चाहता है कि तुम मेरे इंतजार, अगर दर हकीकत मोहब्बत है, वाकई मोहब्बत है, तो तुम्हें इंतजार करना चाहिए, तुम तो सो जाती हो। तो कहने का मकसद यह है कि मादी मोहब्बत में भी तहरका की जरूरत है, मोटिवेशन की जरूरत है, मूवमेंट की जरूरत है, रिएक्शन की जरूरत है। अगर हम दावा करते हैं कि हम अली के चाहने वाले हैं, जहरा के चाहने वाले हैं, तो तहरका होना चाहिए अंदर, मोटिवेशन होना चाहिए अंदर। और वो मोटिवेशन क्या है, वक्त नहीं है ज्यादा, लेकिन मैं एक दो मिसालें दूं आपके खिदमत में। मिसाल के तौर पर अमीरुल मोमिनीन के बारे में मिलता है क्या कि एक मरतबा अमीरुल मोमिनीन बैतुल माल का हिसाब करते हैं और मुअज्जिन ने अजान दी, बस यूं अजान सुनना था कि अमीरुल मोमिनीन ने कलम को छोड़ दिया। क्यों? क्योंकि नमाज का वक्त है। तो मुहिब्बे अली भी ऐसा होना चाहिए, अगर दावा करते हैं तो अमल में भी अली जैसे होना चाहिए, वरना वहां कहेंगे, हम यहां पे कहते हैं ना ऐसी बातें जब सुनते तो कहते हैं हम कहां वो कहां, वो मासूम हम गैर मासूम, वहां पे अली भी कहेंगे कि बस फासला रहने दो, हम कहां और तुम कहां, है कि नहीं। तो तहरका होना चाहिए, मोटिवेशन होना चाहिए। मोहतरम सामेईन, जितना ज्यादा डिस्क्राइब किया गया, जितना ज्यादा अमीरुल मोमिनीन के बारे में कहा गया, मोहब्बत अली मवद्दत अली के बारे में जितना ज्यादा कहा गया, उतना ही ज्यादा अली की दुश्मनी के लिए भी, दुश्मनों ने बहुत दुश्मनी की, उतना ही ज्यादा। हालांकि क्या कहा गया कि मोहब्बत रखो, अली की मोहब्बत ईमान की निशानी है, ये कहा गया, लेकिन जितना ज्यादा कहा गया उतना ही ज्यादा दुश्मनों ने दुश्मनी की। और जो अली के साथ, जो रसूल के साथ ज्यादा करीब था, उसको ही ज्यादा मसायब मिले, उसको ही ज्यादा उनके उनके ऊपर मसायब के मसायब ढाए गए, मुसीबत के पहाड़ पड़े। अगर आप मर्दों में देखें तो अमीरुल मोमिनीन सबसे ज्यादा नजदीक थे अली रसूलुल्लाह के साथ, अली बहुत ज्यादा नजदीक थे, लेकिन उनके ऊपर कितने मसायब पड़े। और ख्वातीन में देखें तो जहरा बहुत करीब थी रसूल से, इतना करीब, कितना ज्यादा करीब थी, लेकिन उनके ऊपर कितना मसायब पड़ा जहरा के ऊपर। यानी जो शख्सियत बहुत ज्यादा था, बहुत करीब था रसूल के साथ, उनके ऊपर ही बहुत मसायब के पहाड़ टूटे। हाँ आज़ादारो, अगर हम अहलुल बैत के बारे में क्या, उनके मसायब के बारे में क्या बयान करें, आपने पांच दिन, आज छठा दिन है, मुसलसल आपने जहरा का मसायब सुना मुसलसल, और आज आखिरी दिन है कि हम इमाम जमाना को पुरसा देने आए हैं, है ना, उनकी जद्दे माजिदा का पुरसा देने आए हैं, और मुझे यकीन है कि जहरा खुद भी तशरीफ फरमा होगी, इमाम जमाना भी आए हुए होंगे पुरसा लेने के लिए। आज हम पुरसा देने आए हैं किसका, जहरा मर्जिया का। अजादारो, ये अली की बुग्ज की वजह से इतना सारा मसायब जहरा के ऊपर पड़ा, है कि नहीं। क्योंकि आशूर के दिन में भी जब इमाम हुसैन घोरों के रकाबों में थे और हुसैन ने जब ये खुतबा दिया, मुतअद्दिद खुतबे दिए, तो मौला ने जब पूछा कि तुम क्यों मेरे कत्ल पे आमादा हो गए हो, आया मैंने हलाल को हराम किया या हराम को हलाल किया, क्यों मुझे मारने के लिए तैयार हो, तो उस वक्त फौज यजीदी से जवाब क्या आया, उमर असाद की फौज से जवाब भी आया, बुग़्ज़न लियाबीक, क्यों, क्योंकि आपके बाबा के साथ हमें बुग्ज है, हेट्रेड है, कीना है, नफरत है, इसीलिए हम आपको मारने के लिए आमादा हो गए हैं। असादारों, जब सैयदा भी दरवाजे के पीछे थी, जब दरवाजे के पीछे आ गई, लोग पूछते हैं कि अली कहाँ थे, मुखालिफिन पूछते हैं कि अली को तो आना चाहिए,
है ना, लेकिन अली सैयदा आ गई पीछे, क्यों? ताकि सैयदा ने सोचा कि ये लोग शायद एहतराम करेंगे, क्योंकि रसूल की बेटी हूं, रसूल की बेटी का घर है, इसमें हसनैन है, अली के साथ अगर बुग्ज है ना, तो कम से कम एहतराम रखो सैयदा का। इसीलिए सैयदा ने कहा था, सैयदा ने क्या कहा कि आया उस घर को जलाओगे, कहने लगे ना खल्लू अबल हसन, अबल हसन को निकालो। तो सैयदा ने यही कहा था कि आया इसी घर को जलाओगे जिस घर में हसनैन है। तो मलऊन इब्ने मलऊन ने कहा वाइन, और क्या, भले हो हसनैन भी हो, हम उस घर को जलाएंगे। और दरवाजा को जला दिया गया, जलाया भी गया दरवाजे को। जब दरवाजे को जलाया गया, वो दरवाजा जो जलाया गया था, जब जहरा ने इनकार किया, जब कहा गया खल्लू अबल हसन, बैअत के लिए अबल हसन को बाहर निकालो, जब जहरा ने कहा नहीं निकालूंगी, लिहाजा हुक्म दिया गया कि दरवाजे को धक्का मारा जाए। और वो जब दरवाजा आकर घिरा, सैयदा के ऊपर घिरा, सैयदा ने आवाज दी। अब देखिए यहां पे मसायब के जुमले हैं। सैयदा कह सकती थी, जब औरत के ऊपर, एक खातून के ऊपर मुश्किल की घड़ी आती है, और अगर शोहर घर पे हो तो आया वो शोहर को नहीं बुलाएगी? औरत हमेशा अपने शोहर को बुलाएगी, पुकारेगी। लेकिन जहरा के मसाहब आप देखे, जहरा के ऊपर जब दरवाजा गिरा तो जहरा ने अली को नहीं पुकारा। जहरा कहती अस्मा दोरो, मेरी पसलियां टूट गई। अली मौजूद थे लेकिन अली को नहीं पुकारा, अली को नहीं बुलाया, क्योंकि जहरा नहीं चाहती थी कि अली दाखिल हो जाए मुश्किलात में। मराहिल इतने हसास थे, मंजिलें इतनी सेंसिटिव थी कि जहरा ने अली को नहीं पुकारा, अस्मा दोड़ो मेरी पसलियां टूट गई, अजादारो। हाँ, जब जहरा के ऊपर ये दरवाजा गिरा तो पहलू का जख्म इतना सख्त था कि इसी पहलू के जख्म की वजह से जहरा ज़ईफ़ा हो गई, जहरा बूढ़ी हो गई। हाँ, अगर जहरा खड़ी होती थी तो दीवार के सहारे खड़ी होती थी, अगर जहरा चलती थी तो असा के सहारे चलती थी। इतना ज़ईफ़ा हो गई पहलू के जख्म से। हाँ, आले मोहम्मद में दो शख्सियत जवानी में बूढ़े हो गए, दो शख्सियत जवानी के आलम में ज़ईफ हो गए। एक है सैयदा, जिसे पहलू के जख्म ने जहरा को ज़ईफ़ा बना दिया। दूसरे है सैयद सज्जाद, तोक, भारी तोक और बेरी और जंजीर के जख्म में जहरा 18 साल के सिन में ज़ईफ़ा हुई, सैयद सज्जाद 22 साल के सिन में ज़ईफ हो गए। अजादारो, ये पहलू का जख्म इतना, ये शिकस्ता पहलू इतना जख्मी था कि एक मर्तबा जब ये दरवाजा गिराया गया, उसके बाद एक मर्तबा जब अली घर पे आते हैं तो रिवायतें बतलाती है कि जहरा बैठी हुई थी, अपने सर को जानू पे डाले हुए हैं, अपने सर को घुटनियों पे डाले हुए हैं। मौला अली आते हैं, जहरा के बराबर में बैठते हैं और तसल्ली देते हैं, दिलासा देते हैं कि एक मर्तबा जहरा ने कहा है अबल हसन, मैं अपना दुख पे नहीं रोती हूँ, तो फिर किस लिए रोती हो जहरा? जहरा ने कहा ए अबल हसन, जब सोचती हूँ आपकी तन्हाई के लिए रोती हूँ। इसीलिए अमीरुल मोमिनीन ने जब जहरा को दफना चुके, एक मर्तबा अमीरुल मोमिनीन का पूरा खुतबा है नहजुल बलागा में, खुतबा नंबर 202 पे अमीरुल मोमिनीन कहते हैं कि अब जब रातें आएगी, जहरा को जब सुपुर्द खाक कर लिया, एक मर्तबा अमीरुल मोमिनीन ने कहा अब जब रातें आएगी तो नींद के बगैर रातें आएगी, फहुजनी सरमदा, ये हुजन हमेशा के लिए है अमीर मोमिनीन के लिए। जहरा ने यही कहा था कि अगर मैं घिरिया करती हूँ या अली, तो आपकी तन्हाई पे रोती हूँ, सोचती हूँ कि आप बिल्कुल तन्हा हो जाएंगे। अजादारो, कितना सख्त था अमीरुल मोमिनीन के लिए। वसीयतों का सिलसिला शुरू हुआ,
आपने वसीयत सुन ली जहरा की, वसीयतों में से कि आली आप मुझे गुस्ल दीजिएगा, कफन पहनाइएगा, आप मुझे सिपुर्द खाक रात के वक्त में मेरा जनाजा उठे। अजादारों, कभी अली से वसीयत की, कभी जैनब को बुलाया, कभी अस्मा से वसीयत की। जैनब को जब बुलाया तो जैनब से कहा, फकत तसव्वुर शर्त है अजादारों, आप तसव्वुर करें, जैनब कितनी छोटी थी, 5 हिजरा में जैनब की विलादत हुई और ये 11 हिजरी है, तकरीबन 5 या 6 साल के सिन में। जैनब कितनी छोटी थी, लेकिन इसी उम्र में माँ कहती है, ए बेटी जैनब, मेरे लिए वो संदूक उठा लाओ। वो संदूक लाया गया, फिर जैनब से कहा जाता है, बेटी जैनब संदूक को खोलो। जैनब ने संदूक को खोला, कहा ये कफन, पहले कफन निकालो। पहला कफन जैनब ने निकाला, कहा ए बेटी जैनब, ये बाबा को देना और बाबा से कहना मेरे गुस्ल के बाद ये मेरा कफन है, ये काफूर जन्नत से आया हुआ है, ये कफन जन्नत से आया हुआ है। और दूसरा कहा, ए ज़ैनब दूसरा कफन निकालो, कहा ये तुम्हारे बाबा को दे देना और बाबा से कहो ये भी जन्नत से आया है, ये दूसरा कफन बाबा के लिए है, ये काफूर भी बाबा के लिए है। तीसरा कफन निकला संदूक से, कहा ये कफन हसन मुजतबा के लिए है। सन 50 हिजरा में हसन को जहर दिया जाएगा, उसके लिए ये कफन है। अब जब जैनब संदूक देखती है, संदूक खाली है, जैनब ने अम्मा से पूछा, अम्मा सबके लिए कफन आपने मुझे दिया, आपके लिए कफन, बाबा के लिए कफन, भाई हसन के लिए कफन, भाई हुसैन क्या कफन कहा है? बस ये सुनना था। जहरा ने कहा, ए बेटी जैनब, हुसैन को कफन की जरूरत नहीं है, हुसैन के बदन को घोड़े की टापों से रौंदा जाएगा। अजरकुम इल्लाह, आखिरी दिन है, इमाम जमाना को पुरसा देना है। अज़मल्लाहु उजूरना व उजूरकुम, बस मजलिस के आखिरी मरहले हैं, आखिरी मराहिल है अज़ादारों। हाँ, जब रसूलिल्लाह की शहादत से पहले अली रसूल ने क्या किया था, फातिमा का हाथ लिया था, अमीरुल मोमिनीन के ऊपर रखा और कहा, या अली, ये अल्लाह की तरफ से अमानत है, अल्लाह के रसूल की तरफ से अमानत थे। हाज़िही वदीयतुल्लाह, ये अमानत है, खुदा है, इसका ध्यान रखना, मैं तुम्हें सुपुर्द करता हूँ, मेरी बेटी मेरी अमानत है, अल्लाह की तरफ से अमानत है, तुम्हें सुपुर्द करता हूँ। अज़ादारों, आपने कल में भी मसाइब में सुना कि महरम कोई नहीं था, हसनैन छोटे थे, अमीरुल मोमिनीन तन्हा थे, जब सैयदा का बदन कब्र में लिटाते तो कोई नहीं था, दो हाथ नमूदार हुए। उस वक्त अमीरुल मोमिनीन ने रसूल से कहा था, या रसूल अल्लाह, आपकी अमानत पलटाता हूँ। आपने मुझसे कहा था कि ये अमानत है, वदीयतुल्लाह है, ये अमानत मैं पलटाता हूँ, लेकिन अमानत की शर्त क्या है? अमानत की शर्त ये है कि जैसी अमानत तुम्हें मिली वैसी ही पलटा दो। लेकिन या रसूल अल्लाह, मैं जब अमानत पलटा तो जब आपने मुझे अमानत दी, पसलियां टूटी नहीं हुई थी, पहलू शिकस्ता नहीं था, 9 साल पहले जहरा सालिम थी, जब मैं वापस अमानत देता हूं सर के बाल सफेद हो गए। अला लअनतुल्लाह अलल कौम अज़्ज़ालिमीन وسيعلم الذين ظلموا أي منقلب ينقلبون إنا لله وإنا إليه راجعون رضا بقضائه وتسليما لأمر ماتم حسين